हेलो दोस्तों, तो लगता है यहाँ पे फिर से जंग होने वाली है। तो चलो देखते हैं कि पतलू के पास कौन कौन से सोल्जर है। तो यहाँ पे पतलू के पास एक रॉकेट लॉन्चर वाला है जिसके पास काफी सारे ग्रेनेड भी पड़े हुए हैं। वाह! और इसके नीचे एक जीप भी है। वाह! जिसमें मशीन गन लगी हुई है। यहाँ पे एक हेलीकॉप्टर है जिसके ऊपर मिसाइल लगी हुई है और मशीन गन भी है। वाह! यहाँ पे एक टैंक है जिसके ऊपर मिसाइल लगी हुई है। ये मिसाइल वाली टैंक है। और यहाँ पे एक सोल्जर है जिसके हाथ में छोटी सी मशीन गन है। ये छोटी मशीन गन है। वाह! और यहाँ पे एक एयरक्राफ्ट भी है। वाह! तो चलो देखते हैं कि मोटू के पास कौन कौन से हथियार है। यहाँ पे मोटू के पास एक फाइटर प्लेन है जिसमें चार चार मिसाइलें लगी हुई है। वाह! और यहाँ पे एक टैंक है। वाह! और ये इसके ऊपर एक सोल्जर बैठा हुआ है जिसके हाथ में मशीन गन है। वाह! यहाँ पे और एक टैंक है जिसके ऊपर रॉकेट लॉन्चर है। वाह! और यहाँ पे इस सोल्जर के हाथ में टॉमी गन है। वाह! बहुत बढ़िया। और यहाँ पे एक और हेलीकॉप्टर है जिसमें मशीन गन भी लगी हुई है। वाह! जाओ मेरे रॉकेट वाले सोल्जर और मोटू के मशीन गन वाले सोल्जर को गिरा दो। जाओ, जो टैंक के ऊपर बैठा है उसको गिरा दो। जाओ। ठीक है सर, अभी गिराता हूँ। और ये क्या? ये गया। ओ, इसने गिरा दिया। इसने एक सोल्जर को गिरा दिया। जाओ जाओ मेरे मशीन गन वाले सोल्जर और उस रॉकेट लॉन्चर वाले सोल्जर को उड़ा दो। जाओ। ठीक है सर, अभी उड़ाता हूँ। और ये इसने निशाना ले लिया है। और ये सोल्जर के पास आया और ये गया। और इसने मोटू, अब देख मेरा कमाल। जाओ मेरी जीप और उस सोल्जर को गिरा दो। जाओ। ठीक है सर, अभी गिराता हूँ। और यहाँ से जीप जाओ मेरे टैंक, जाओ और उस जीप को भी उड़ा दो और उस टैंक के ऊपर बैठे सोल्जर, उन दोनों को उड़ा दो। जाओ। ठीक है सर, अभी उड़ाता हूँ। और ये जीप को उल्टा कर दिया। अरे वाह, ये तो बहुत खतरनाक। और टैंक ने फिर से और एक दूसरे की सोल्जर के ऊपर निशाना ले लिया है। और ये निशाना ले रहा है और इसने ले लिया और इसने फायर कर दिया है। और ये सोल्जर भी गया और इसको भी गिरा दिया। मोटू, ये तूने ठीक नहीं किया। जाओ मेरी मिसाइल वाली टैंक और उस टैंक को मिसाइल से उड़ा दो। जाओ। ठीक है सर, अभी उड़ाता हूँ। और ये मिसाइल वाले टैंक ने अपना रुख बदल दिया है और इसने टैंक के ऊपर निशाना ले लिया और ये टैंक के ऊपर हमला कर दिया और इसको पूरी उल्टा ही कर दिया। वाह! जाओ मेरा फाइटर प्लेन और उसके हेलीकॉप्टर को उड़ा दो। जाओ, जल्दी जाओ। ठीक है सर, अभी यहाँ से उड़ान भरता हूँ। और ये फाइटर प्लेन ने उड़ान भर ली है और उसने हेलीकॉप्टर के ऊपर निशाना ले लिया है। और इसने मिसाइल छोड़ दी है और ये हेलीकॉप्टर के ऊपर मिसाइल भरती हुई और ये इसने तो उसको पूरा उल्टा कर दिया। वाह! मेरे एयरक्राफ्ट, यहाँ से उड़ान भरो और अपनी बड़ी मिसाइल से उसके फाइटर प्लेन और उसके हेलीकॉप्टर, इन दोनों के परखच्चे उड़ा दो। जाओ। ठीक है सर, अभी जाता हूँ। और यहाँ से एयरक्राफ्ट ने उड़ान भर ली है और इसने अपनी सबसे पहले निशाना बनाया फाइटर प्लेन को। और ये फाइटर प्लेन की ओर बढ़ता हुआ और ये गया और इसको पूरा उल्टा कर दिया। वाह! एयरक्राफ्ट ने वापस से उड़ान भर ली है और वापस से हेलीकॉप्टर का निशाना ले लिया है और ये हेलीकॉप्टर के ऊपर हमला कर दिया और ये गया। इसने तो हेलीकॉप्टर को पूरा 2 बार घुमा दिया। वाह! ये तो काफी खतरनाक है। वाह! और ये वापस अपनी जगह पे जाता हुआ। पतलू, देख मैं तुझे बताता हूँ कि मोटू से पंगा लेने का क्या नतीजा होता है। जाओ मेरी मिसाइल वाली टैंक, जाओ और इस खेल को खत्म कर दो। जाओ, उसका पूरा बेस कैंप तबाह कर दो। जाओ। ठीक है सर, अभी जाता हूँ।
और ये गया और पूरा उल्टा कर दिया। वाह! ये क्या टैंक ने फिर से और एक को निशाना ले लिया है और इस बार इसने वाह बड़े से एयरक्राफ्ट को निशाना लिया है और इसने मिसाइल उसकी ओर छोड़ दी और ये उसको भी पूरा उल्टा फुल्टा कर दिया, इसको भी तोड़ दिया। वाह! अरे नहीं, इसने तो पूरा मेरा बेस कैंप ही तबाह कर दिया। हाँ, देखा मोटू से पंगा लेने का नतीजा। हा हा हा।